नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर मोनिका शर्मा। मैं दोबारा से स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर। मैं आयुर्वेद डॉक्टर हूँ। चैनल के माध्यम से आयुर्वेद और घरेलू उपचार के ज़रिए बीमारी का इलाज बताती हूँ। आज मैं इस वीडियो को उन लोगों के लिए बना रही हूँ जिनको अधिकतर सर्दी जुकाम खांसी रहता है, तो इसलिए वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सर्दी को ठीक करने का बहुत असरदार घरेलू उपाय बताने वाली हूँ और आपको क्या क्या सावधानियां बरतनी है उनके बारे में भी चर्चा करने वाली हूँ। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, सर्दी आ चुकी है और सर्दी खांसी जुकाम के मरीजों की भी तादाद बहुत बढ़ रही है। और आजकल आप देख ही रहे हैं, मौसम का भी कोई भरोसा नहीं है। सर्दी में गर्मी और गर्मी में बरसात होने लगी है और इसके चलते खांसी जुकाम बुखार ऐसी समस्याएं इन मौसम में भी आपको अपनी चपेट में ले रही हैं। तो चलिए, आज मैं आपको कुछ ऐसी जादुई चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ जो आपको सर्दी खांसी जुकाम को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देगी। और ये सारी चीज़ें आपको आसानी से अपने किचन में ही मिल जाएंगी। इसके लिए आपको 7 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। पहला, 20 काली मिर्च। दूसरा, 10 लौंग। तीसरा, आधी चम्मच काला नमक। चौथा, 2 काली इलायची के बीज। पाँचवा, 1 चम्मच सौंठ का पाउडर। छठा, 1 चम्मच साबुत हल्दी का पाउडर। सातवां, शहद। अब जान लेते हैं इसकी बनाने की विधि। सबसे पहले 20 काली मिर्च और 10 लौंग को एक पैन में लेकर हल्का करकरारा होने तक सेक लें। फिर इनको 2 काली इलायची के बीज के साथ कूट लें। कूटने के बाद इन सबको एक कटोरी में डाल लें और उसी में 1 चम्मच सौंठ का पाउडर, 1 चम्मच कुटी हुई साबुत हल्दी का पाउडर, आधी चम्मच काला नमक और फिर आखिर में शहद डालें। और शहद भी देसी या ऑर्गेनिक होना चाहिए। और फिर इन सबको अच्छे से मिला लें। शहद इस तरीके से डालें कि इस पूरे मिक्सचर की कंसिस्टेंसी च्यवनप्राश जैसी बन जाए, ना ज़्यादा गाढ़ी ना ज़्यादा पतली। और इसकी 1 छोटी चम्मच दिन में 3 बार लें और ऊपर से गर्म पानी पिए। इसका प्रयोग करने से 3 दिन में आपकी सर्दी जुकाम खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। अगर फिर भी कुछ सर्दी के लक्षण रह जाएं तो इसका प्रयोग 7 से 10 दिन तक भी करा जा सकता है। और 10 साल के ऊपर के बच्चे भी इसका सेवन आधी छोटी चम्मच तक कर सकते हैं। पर दोस्तों, यह याद जरूर रखिएगा कि इसके सेवन के साथ साथ आपको गर्म चीज़ों का भी सेवन करना है, जैसे कि गर्म पानी, गर्म सूप और पूरे दिन में 5 से 7 काजू या बादाम भी ले सकते हैं। इसके सेवन में कुछ सावधानियां भी हैं जो आपको ज़रूर बरतनी है। जैसे कि पहला, गर्भवती महिलाएं इसका सेवन अपने डॉक्टर से संपर्क करके ही करें। दूसरा, जिनको डायबिटीज़ है वो लोग इसका सेवन शहद के साथ ना करके मिक्सचर की आधी चम्मच गुनगुने पानी से लें। और तीसरा, जिसकी पित्त प्रकृति है, यानी कि जिनके शरीर में अधिक गर्मी रहती है, वो भी इसका प्रयोग अपने डॉक्टर की देखरेख में करें। और चौथा, अधिक गर्मी के मौसम में इसका सेवन सोच समझ के ही करें। और अगर आप जल्द से जल्द आराम पाना चाहते हैं तो इसके सेवन के साथ साथ गुनगुने पानी के गरारे और गर्म पानी के भाप भी ज़रूर लें। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक शेयर करिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस मैं आगे भी प्रस्तुत करती रहूँगी अपने चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों।